अगर आपके भी एसी में इस तरह से वाटर ड्रॉपिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से हो रहा है, तो इसका प्रॉब्लम इजीली सॉल्व होने वाला है भाई। इस तरह से पानी गिरेगा तो भाई रूम नहीं वो स्विमिंग पूल बन जाएगा, जिस तरह से यहाँ पर वाटर ड्रॉप हो रहा है। तो चलिए मैं आप लोगों को प्रॉब्लम बताता हूँ किस कारण से ये हो रहा है, इजिली वो आपका सॉल्व हो जाएगा। बैक साइड में हम लोग आ चुके हैं, यहाँ पर ड्रेन पाइप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पे नीचे में आया हुआ है। ये बस इंस्टॉलर का गलती था, ये पाइप को बस वो मुंह जो था उसको ये उठा चुका है। अगर इस तरह से मुंह को वो उठाता नहीं, डायरेक्ट छोटा करके रखता, तो ये प्रॉब्लम हमारा नहीं आता। बस आपको पाइप को छोटा कर देना है, इजिली वाटर निकल जाएगा, इशू नहीं